A very warm good morning to class 4. Today in revision of math, we are doing a new chapter, that is chapter 7. Chapter 7 is also coming in your exam and name of the chapter is division. Children, as you already know that how to do division part. We have studied in earlier. If you have not gone through the this chapter, then please watch my videos of chapter 7 class 4. You will easily know the all the exercise by doing it or by learning it from the video. Now in the revision, we first give you the idea how to do division. I am going to do some questions so that it will help you to understand. Let's see in the exercise 7a. There are a lot of questions are there, up to T questions. So let's do two questions out of these so that you will understand the main basic of division. Okay. So exercise 7a. Let's do question number D. 7, 7, 7, 6 divided by 6. So what is the basic of division? The basic of division is 7, 7, 7, 6. Aise divide karte hai na? Okay. So this is called dividend. This is called division. Now what we have to do? We have to start memorizing the table. Okay. So 6, this how many digits are there? 1 digit. So here also we will take 1 digit. Okay. So here this is 7 and this is 6. So which is smaller? 6 is smaller, so it will go 1 time. 1. So 6, 1 just 6. 7 minus 6 is 1. And what we will do? We will borrow it from isko niche carry karna. Okay. Now again we will learn the table of 6. So what will be 6? 6, 1 ja 6, 6, 2 ja 12, 6, 3 ja 18. So 18, 17 se bara ho jayega. So we will go to 2 times only. So it will be 12. Now 7 minus 2 is 1, 2, 3, 4, 5. So let's write 5. And again it will be carrying from there down. हम लोग इसको ऊपर से नीचे लाते हैं तो इसको 57. Now 6 के टेबल में पर 57 कब आता है? 57 ऐसे नहीं exactly नहीं आता है. So what we will do? We will start with 6 6 6 36, 6 7 42, 6 8 48, 6 9 54, and then 6 10 60. So 60 तो बड़ा हो जाएगा. So 9 only we will take. So it will be 54. Okay children. So 7 minus 4 is 1, 2, 3. So it will be 3. And here we will carry it to, it will be 36. So 6, 6 is 36. So it now we will do 6, 6 is 36. So what will be your answer? Quotient. This is called quotient, or your answer is 1, 2, 9, 6. And this is a remainder, that is 0. Okay. This is the way of doing division. Aise karte hain division. आया समझ में? इस दिस वे यू हैव टू डू. लेट्स डू अनदर सम दैट इज लिटिल बिट हार्डर देन दिस. लेट्स डू एन दैट इज 6080 डिवाइडेड बाय 95. ओके 6080 डिवाइडेड बाय 95. तो आप डिविडेंड को कहाँ लेके जाओगे? वी विल बी टेकिंग द डिविडेंड इन दिस बॉक्स. And 95, that is your divisor, should be out. Now this is 2 digit number. Here we are also taking 2 digit number. Now this is 2 digit number is 60. This is 2 digit number is 95. Children, see 60 is less than 95. So आप क्या करोगे? आप 3 digits number ले लोगे. जब आप देखोगे कि dividend आपका छोटा हो जा रहा है तो आप 1 digit बढ़ा देना. तो अब इस बार कितना लेंगे हम लोग? 608. So 95 का table आपको आता है? नहीं आता है. तो नियर अबाउट हम लोग लेट्स सी कि आप क्या करोगे, किस तरह से देखोगे. हम लोग 9 के टेबल को देखते हैं ना. 9 के टेबल में 60 कब आता है? 60 तो ऐसे पर्टिकुलर नहीं आता, लेकिन 9 6 जा आता है 54. सो लेट्स डू 6 टाइम्स. 6 5 जा 30. सो 3
6 9 are 54, 54, 55, 56, 57. 57. ठीक है, अब 59, दिस इज 970, 95, 7 जा करते हैं, 7 5 जा 35, 5, 3, 9 7 जा 63 प्लस 3, दैट इज 665. सो 665, दिस इज योर रफ वर्क, दिस इज योर रफ वर्क. ठीक है, तो ये 665 इज मोर देन 608, सो वी विल टेक ओनली 6 टाइम्स, दैट इज 570. ओके चिल्ड्रेन, नाउ 8 माइनस 0 इज 8. नाउ दिस 0, 0 में से 7 नहीं जाएगा, इट विल टेक कैरी, तो इट विल बी 10 एंड दिस विल बी 5. सो 10 माइनस 3 इज 10 माइनस 7 इज 3 एंड 5 माइनस 5 इज 0. ओके, नाउ लेट्स कैरी 8. ओके, 95. अब देखो 9 और 38, 38 कितनी बार जाएगा, 4 टाइम्स नियर अबाउट. सो 9 5 जा 20, 9 5 4 5 जा 20, 0 2 9 4 जा 36, 37, 38. सो इट विल बी गो 4 टाइम्स. सो माय आंसर विल बी, क्वेश्चन इज 64, रिमाइंडर इज 0. दिस वे वी विल डू 7 एक्सरसाइज, द सेम वे वी विल डू नाउ 7 बी एक्सरसाइज. सी हियर, मैम ने आपको ये बहुत अच्छे से सिखाया था, इफ़ यू रिमेंबर यू विल गो थ्रू दैट वीडियो वंस अगेन. जो मैंने पढ़ाया था उस वीडियो को फिर से देखो, देखो वो बहुत ईजी है, बहुत ईजी टू अंडरस्टैंड. नाउ मैम ने सिखाया था ना, जब आपको डिवाइड किया जाए 10 से 100 से 1000 से, सी हाउ मेनी जीरोज आर देयर इन 10, हाउ मेनी जीरोज आर देयर, ओनली 1. सो वॉट वी विल डू फ्रॉम राइट साइड, हम लोग जितना भी आएगा, जितना 10 में कितना जीरो है, 10, तो राइट साइड ये हमारा कहलाता है ना, दिस साइड से, तो इसके बाद जितना भी आगे होगा वो हमारा क्वोशेंट हो जाएगा, और जितना लास्ट में बचा है वो हो जाएगा हमारा रिमाइंडर. आर यू एबल टू अंडरस्टैंड, जब 100 से करेंगे तो 100 में कितने जीरो होते हैं, 2 जीरोज, तो हमारा राइट साइड से 2 जीरोज को हम लोग इस तरह से ब्रैकेट लगा देंगे, ये आपके लेफ्ट हैंड साइड में जितने रहेंगे वो क्वोशेंट हो जाएंगे, और राइट हैंड साइड में जितने होंगे वो आपके रिमाइंडर हो जाएंगे. चलो 1000 वाला करके देखते हैं, 1000 में कितने जीरोज हैं, 1 2 3. सो 1 2 3, 3 जीरोज के बाद हम लोग एक लाइन लगा देंगे, 3 राइट साइड्स के बाद लाइन लगा देंगे, क्वोशेंट कितना हो जाएगा 8 एंड रिमाइंडर कितना हो जाएगा 470. इट्स दैट मच ईजी, बस ये आपको कहीं कॉपी में नहीं करने की ज़रूरत है, आप एक बार इसको ही देखोगे यू विल ईजी, जस्ट लाइक दिस वन 96660. हाउ मेनी जीरोज आर देयर बेटा, 2 जीरोज आर देयर. सो हाउ मेनी जीरोज वी आर डूइंग इन द राइट साइड, 2 जीरोज. उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, राइट से 2 जीरोज के बाद एक ब्लॉक बना देंगे, तो लेफ्ट हैंड साइड में जितना बचेंगे वो आपके क्वेश्चन रह जाएंगे, और जो राइट हैंड साइड में होंगे वो आपके रिमाइंडर हो जाएंगे. आर यू एबल टू अंडरस्टैंड, सो दिस वे 7B इज वेरी ईजी. द सेम एक्सरसाइज जैसे अभी मैम ने आपको डिवाइड करना सिखाया, ये सेम ऐसा ही डिवाइड करना है. नाउ इन वर्ड प्रॉब्लम, I have already given you lot of word problems. In let's do question number 2 so that it will help you to understand. On Republic Day 8289. Okay, in question number 2, on Republic Day 8289 flags were equally hoisted in 10 different cities. ठीक है, hoisted का मतलब होता है क्या होता है, फहराना, फहराते हैं ना झंडा फहराते, तो 8289 फ्लैग्स को इक्वली होस्ट करना है 10 सिटीज़ में. हाउ मेनी फ्लैग्स वेयर होस्टेड इन ईच सिटी, अब एक सिटी में कितना फ्लैग होस्ट होना है. ऑल्सो कैलकुलेट हाउ मेनी फ्लैग्स वेयर लेफ्ट ओवर, ठीक है, तो टोटल नंबर ऑफ फ्लैग इज हाउ मच, 8289. लेट्स डू इन अ कॉपी सो दैट यू विल ईजली अंडरस्टैंड. ठीक है, एक्सरसाइज 7D, क्वेश्चन नंबर 2, टोटल नंबर ऑफ फ्लैग्स इज 8289, टोटल नंबर ऑफ सिटीज इज 10, हाउ मेनी फ्लैग्स वेर होस्टेड इन ई सिटी, टोटल नंबर ऑफ फ्लैग्स होस्टेड in each city
each city is equal to how much is 8289 divided by 10. So now let's do divide part. 8289 divided by 10. आपको मैम ने सिखाया था 10 से करेंगे तो कितनी बार हो जाएगा, हम लोग एक के बाद ये हमारा क्वेश्चन हो जाएगा राइट, लेकिन इसमें डिवाइड करके देखते हैं ठीक है. 80 सो 2 8 20 89 फिर अगेन 8 8 9 ओके. सो टोटल फ्लैग कितना हम लोग एक सिटी में होस्ट करेंगे 828 और 9 फ्लैग क्या हो जाएगा हमारा लेफ्ट हो जाएगा. सो द आंसर विल बी, सो योर आंसर विल बी दस द टोटल नंबर ऑफ फ्लैग्स होस्टेड इन ईच सिटीज is 828 okay and 9 flags were left over. So in this way you have to complete. Okay, are you able to see? मैम ने आपको बहुत सारा क्वेश्चंस करवाया है. दिस इज वन आल्सो वन ऑफ द क्वेश्चंस. प्रैक्टिस दिस एक्सेस दिस चैप्टर ओके. इन द लास्ट रिवीजन आई एम गोइंग टू कंप्लीट द चैप्टर 16 एंड कीप ऑन रिवीज प्रैक्टिसिंग. इफ यू फाइंड एनी प्रॉब्लम विथ एनी वर्ड प्रॉब्लम यू गिव मी व्हाट्सएप सो दैट मैम कैन सॉल्व इट एंड गिव इट टू यू इन योर व्हाट्सएप. ओके चिल्ड्रेन, थैंक यू वेरी मच. टेक केयर ऑफ योर सेल्फ एंड कंप्लीट द वीडियोज. Thank you.